देखिए कितना अच्छा, ये छोटा सा, इससे पहले भी मैंने आपको दिखाया था छोटा सा अपना बागान। ये एक और है हमारा। और यहाँ पे देखिए कितने तरीके से प्लांट्स ग्रो किए हुए हैं। और ये वो देखिए कितना अच्छा फ्लावर है। ठीक है, ये ना आपको दिख रहा होगा, ये जामुन का पेड़ है, बहुत ही पुराना है, बहुत मजबूत है। इसमें बहुत मीठे मीठे जामुन आते हैं। अभी सीज़न नहीं है इसीलिए नहीं खिला सकती मैं, बाकी यहाँ बहुत अच्छे जामुन आते हैं। और ये देखिए चमेली का पौधा है, मौसम बहुत सुहाना हो रहा है, आप देख सकते हैं। और वो देखिए कितना अच्छा फूल ग्रो हो रखा है। और यहाँ पे चमेली के भी पौधे हैं, तुलसी के पौधे हैं। और टब का यूज़ करके प्लांट्स को ग्रो किया। आप भी ऐसे टिन कैन्स का यूज़ कीजिए। थैंक यू। लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।